Assalamu alaikum students. Student, my today my topic is that is the from the book I open the Advanced Engineering Mathematics book, and its topic is 7.9, and that is called the vector space, inner product space, and linear transformation. About it we have some properties and we have to discuss in it. And student, that is the page number 323 and the next page is 324. Okay, what is it? And it has some properties and we will discuss on the page number 324. Okay, I will definitely send you on your WhatsApp group to this book. And already you can just write, you have already these books of the Advanced Engineering Mathematics. Okay, that is the real vector space. Okay, and now I am going to discussion about its properties and what is it. Okay, now I am going to on the lecture and I will upload it. Okay, so on the whiteboard I will clear up to you that what is this and how you have to solve it. Okay, in fact I show you the book, that's why. And also I will send you on the WhatsApp that you realize that from where. Okay student, now I am going to start my lecture. Okay student, that is from the Erwin Krezig book. Okay, real vector space, it's real vector space, and page number I already tell you that it is the page number 324 in the Advanced Engineering Mathematics by Erwin Krezig. 9th and 10th edition is the same, are the same edition. Okay student, a non-empty set V of, first of all I will write its definition. A non-empty set capital V of elements, V of elements A, B, for example A, B and so on, is called a real vector space. Is called a real vector space. Or real linear space. Okay, यही linear space भी होती है. And these elements are called the vectors. Okay, and these elements are called the vectors. Okay, are called the vectors, and regarding of their nature, which will come out from the context or will be left arbitrary, if and there are defined the two algebraic expressions. Okay, if in V, in the vector space, V is called the vector space. Okay, and in vector space there it has the two types. In a V there are defined the two, there are defined the two algebraic operations, there are defined two algebraic expressions. ऑब्वियसली आपको पता होगा कि एक हमारे पास मल्टीप्लीकेशन में आ जाता है एल्जेब्रिक बिहेवियर, और एक जो है वो हमारे पास एडिशन के अंदर आ जाता है. ठीक है, और ऑपरेशंस है, और उसके अंदर एक जो है वो आपके पास कॉल्ड वेक्टर एडिशन. नंबर वन इज कॉल्ड वेक्टर एडिशन. ये सारी जो मैंने डेफिनेशन लिखी है ये आपके पास बुक में भी है, पेज नंबर 324 के ऊपर भी है.
बट मैंने इसके एक्सियम्स जो है वो आपको क्लियर करने हैं, तो दैट्स व्हाई ये मैंने रिटर्न तो एक दफा कर दिया है ताकि आपके अंडरस्टैंडिंग हो जाए, बट इट इज आल्सो रिटन इन द बुक. ओके, बट इसके जो एक्सियम्स हैं उनका प्रूफ कैसे करना है, तो बेसिकली उसके लिए मैं थोड़ी सी आपको डेफिनेशन के बारे में डिस्कशन कर रही हूँ. वेक्टर एडिशन एंड मल्टीप्लीकेशन ओके स्टूडेंट, अभी इसके बारे में मैंने आपको एडिशन के हिसाब से और मल्टीप्लीकेशन के हिसाब से जो है डिस्कशन करनी है कि किस टाइप के वैल्यू आप जाएंगे इसमें. फर्स्ट है इसका वेक्टर एडिशन. ठीक है, मैंने सबसे पहले जो वेक्टर एडिशन है उसके अंदर नंबर वन टाइप जो है वो इसकी, दैट इज कॉल्ड द वेक्टर एडिशन. वेक्टर एडिशन, एंड इन वेक्टर एडिशन एसोसिएट विद एवरी पेयर ऑफ एसोसिएट इन द वेक्टर एडिशन इट हैज सम प्रॉपर्टीज एसोसिएट्स विद एवरी पेयर एसोसिएट्स with every pair of vector a and b. अब vectors है इसमें pair है, it's mean a and b दो इसके अंदर vector होंगे of vector space capital V, a unique vector of V, vector of V is called a sum of A and B, is called the sum of A and B, and it is denoted by A plus B, such that the following axioms are satisfied. Such that the following axioms are satisfied. Satisfied. अब इसमें नंबर वन पे है कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी जो हम सॉल्व करेंगे. इसी वेक्टर एडिशन की जो पहली प्रॉपर्टी है मैं उसके बारे में रिटर्न कर रही हूं, और जस्ट लाइक इसमें तो स्टूडेंट इट इज रिटन द प्रॉपर्टी एंड यू हैव टू प्रूव इट. ओके, जस्ट लाइक इसमें क्यूमुलेटिव 1.1 जो 1 की प्रॉपर्टी है वो 1.1 है क्यूमुलेटिव प्रॉपर्टी. क्यूमुलेटिव प्रॉपर्टी फॉर एनी वेक्टर्स ए एंड बी ऑफ वी, फॉर any vectors of for any two vectors I have to write here any two vectors a and b of v we have to prove that a plus b is equal to b plus a. okay, so that's why student aapne is tarah se karna hai that you have to take the वैल्यू ऑफ ए वेक्टर एंड वैल्यू ऑफ बी वेक्टर बाय योरसेल्फ, यू हैव टू चूज बाय इट योरसेल्फ. आप जो भी उसकी वैल्यूज लेंगे उसका लाजमी तौर पर होगा कि उसकी राइट हैंड साइड के आंसर इक्वल आना चाहिए. हर स्टूडेंट सेपरेटली तौर पर कोई सी दो वैल्यूज चूज करे, उनका एडिशन करे, एंड देन वो उसकी स्पेस को जगह जो है उसको रिप्लेस कर देता है, तो तब उसका आंसर पे कोई इफेक्ट नहीं आना चाहिए. ठीक है, इसमें कम्यूटेटिव प्रॉपर्टीज को कहते हैं इन द वेक्टर एडिशन. यूजली इन द स्केलर के अंदर आप कह सकते हैं कि 3+4 इज इक्वल टू 4+3, ये दोनों के रिजल्ट जो है वो आपके पास 7 का रिजल्ट जो है वो आपको अपडेट देंगे, लेकिन यहाँ पर भी यही चीज आती है. ठीक है, इन द वेक्टर में वेक्टर की सबसे पहली निशानी ये है कि उसके अंदर कॉलम वाइज काम होता है, रो वाइज नहीं होता. ठीक है, उसकी शेप जो है वो वैक्टर की आपके पास इस टाइप की कंडीशन में आ जाएगी. ठीक है, सो
आप यहाँ पे देखें कि आपके पास है, फॉर एग्जाम्पल आपने यहाँ पे इसका नाम आपने रख दिया है स्मॉल वन ए वेक्टर विच यू वी चूज, मैंने कोई से अपनी मर्जी से इसमें वेक्टर ले लिए, वी चूज वेक्टर्स फॉर एग्जाम्पल, कोई आप लोग भी अपनी मर्जी से ले लें, मैंने फर्ज करें कि 1 2 1 ले लिया वेक्टर ए, और बी का जो वेक्टर है वो मैंने 2 3 5 ले लिया। ओके, अब मैंने क्वेश्चन नंबर 1 है उसके अंदर मैंने इसकी वैल्यूज को ऐड किया 1 2 1 ए वेक्टर मींस कि मैंने उसकी जगह पे अपनी तरफ से बनाया हुआ वेक्टर उसको लिखा 1 2 1 प्लस बी वेक्टर 2 3 5, यहाँ पे मैंने ये चीज मेंशन कर दी दैट इज इक्वल टू बी 2 3 5 एंड प्लस ए वेक्टर जो है वो, अब यहाँ पे बी की जगह पे मैंने बी का सेट वेक्टर लिख दिया, देन आई राइट हियर द प्लस एंड देन आई राइट हियर द वेक्टर ऑफ ए, ओके, एंड द वेक्टर ऑफ ए इज 1 2 1, ओके। नाउ आई एड इट क्रॉसपोंडेंस, क्रॉसपोंडेंस मीन्स 1 2 1 एडिशन, आई हैव टू 1 प्लस 2 2 प्लस 3 एंड 1 प्लस 5, ओके, आई एड इट एंड दैट इज इक्वल टू 2 प्लस 1 2 प्लस 3 एंड 3 5 प्लस 1, ओके, एंड यू विल नोटिस दैट 3 5 बाई एडिशन 8 1 प्लस 2 3 3 5 एंड 6 विच इम्प्लाइज 3 5 and 6 is equal to on the right hand side 3 5 and 6, okay, so left hand side is equal to right hand side and we can say that our commutative property holds, okay, commutative property vector addition mein commutative property hai aapke paas, you can say that you will write here that then you will write here that so a plus b is equal to b plus a, left hand side is equal to right hand side, so commutative property holds, property holds, okay. Now student, it has the in vector addition first property is commutative property and the second property is second property is 1.2 that is associative, associativity, in associativity student there should be 3 vectors, okay. फॉर एग्जाम्पल मैंने इसमें क्यूमुलेटिव प्रॉपर्टी में आपको मेंशन कर दिया था ए प्लस बी इज इक्वल टू बी प्लस ए, और एसोसिएटिव प्रॉपर्टी जो है उसके अंदर भी मैं ए प्लस बी प्लस सी इज इक्वल टू ए प्लस बी प्लस यू वी डब्ल्यू भी इसके अंदर मेंशन किया जा सकता है, चले आपने यू वी डब्ल्यू लेना है तो उस तरीके से भी आप उसे मेंशन कर सकते हैं, उसमें नेम चेंज करने से देयर शुड बी नो एनी इफेक्ट, मीन्स यू प्लस वी प्लस डब्ल्यू इज इक्वल टू यू प्लस वी प्लस डब्ल्यू, okay, here a and b and u v, you can write here a b u v and w all are vectors and vectors belongs to v in v, okay, vector space ke elements hai. Acha first kare maine u v w apni taraf se main cheez choose kar li hai, let's suppose u is equal to one column hai iska 101 aur 3 maine isme digits, aap isme 2 digits bhi column wise le sakte hain 4 bhi le sakte hain, it's up to you. V is equal to 200 and W is equal to 111. Okay. From the equation number that is called the equation number 2. Okay. And that is called the equation number 1. From equation number 2, I have to prove the equation number 2. In equation number 2, I write here U plus V plus W is equal to U plus V plus W. And by putting the U, V and W matrices, 101 plus V is 200 plus W, W is 111 is equal to 101 plus V is 200 plus W is 111. Okay. स्टूडेंट ब्रैकेट का मीन्स ये है कि आपको सबसे पहले यू हैव टू ऑपरेट द ब्रैकेट प्रोसीजर, जो भी ब्रैकेट का ऑपरेशन है वो यू हैव टू फर्स्ट डू इट,
So 1 plus 2, 0 plus 0 and 1 plus 0. Okay. Yeh aapke paas same ban gaya. Plus 1, 1, 1 is equal to 1, 0, 1. Plus 2 plus 1, 0 plus 1, 0 plus 1. Okay. Yeah, ye cheez aa gayi aapke paas. So, aap iske andar isko solve karte hain and then jo hai aapke paas. Three zero one plus one one one. अब मैंने ब्रैकेट जो है उसका साइन खत्म भी कर दिया है, ठीक है, क्योंकि ये ऑपरेट मैंने कर दिया है इसको. अब मैंने इसको राइट हैंड साइड जो ब्रैकेट के बगैर पोर्शन है उसके साथ इसको ऑपरेट करूंगी. सो 101 प्लस इनको ऐड किया 211. अब मैंने इसमें क्रॉसकोडिंग्स एडिशन करना है. सो 3 प्लस 1, 0 प्लस 1, 1 प्लस 1, ओके, इज इक्वल टू 1 प्लस 2, 0 प्लस 1 एंड 1 प्लस 1. एट द रिजल्ट यू विल फाइंड दैट फोर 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 वन टू. आपने इसको ऐड किया, थ्री प्लस वन इज फोर, जीरो प्लस वन इज वन, वन प्लस वन इज वन टू, इज इक्वल टू, दिस इज नॉट इक्वल टू द राइट साइड, ओके, आई शुड लेफ्ट में चेक इट, यस, टू प्लस वन इज थ्री, ओके, फाइन, हियर डिजिट इज थ्री, वन प्लस थ्री इज फोर, ओके. आप इसमें मिस्टेक भी अपनी फाइंड आउट कर सकते हैं. अगर ये चीज आपकी दोनों लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड इक्वल नहीं आ रही, इट मीन्स के आपके पास इसमें क्या मिस्टेक आ रही है, वो चीज आप इसके अंदर फाइंड आउट कर सकते हैं. ओके, जस्ट लाइक कि मुझे भी मिस्टेक थी, तो सो लेफ्ट हैंड साइड इज इक्वल टू राइट हैंड साइड. तो आपके आप इसमें कह सकते हैं कि सो प्रूफ दैट एसोसिएटिव प्रॉपर्टी होल्ड. Property holds. And then student, you will write the property name u plus v plus w is equal to bracket u plus v plus w. Okay, so say associative property bhi hold karenge. In addition, there are three properties. One is commutative property, second is associative, and the third property, there are four properties, sorry. And the third property is the multiplicative addition, additive identity. Then student, we will write here the 1.3. There is a unique vector in V. Additive, first example, I have to firstly write here its name, additive identity. In the multiplication, identity will be additive. In the addition, identity will be additive. And in the multiplication, identity, we will write here multiplicative identity. Okay. Or additive identity always zero hoti hai. Identity means ki aisa digit jo uski personality pe effect na kare. For example, 7 plus 0, that is equal to 0 plus 7, that is equal to 7. Okay. ये एडिटिव आइडेंटिटी के अंदर, एडिशन की कंडीशन में. सिमिलरली 7 मल्टीप्लाई बाय 1, 1 मल्टीप्लाई बाय 7, दैट इज इक्वल टू 7. डिजिट की में कोई इफेक्ट ना आए उसकी पर्सनैलिटी पे, उसके अंदर, तो उसकी आइडेंटिटी जो है वो मेंटेन रहे. तो एडिशन में 0 होगा एंड इन द मल्टीप्लीकेशन 1 विल बी द आइडेंटिटी. सो इन द वेक्टर्स आई विल राइट, देयर इज अ यूनिक वेक्टर इन वी. There is a unique vector, vector A in V, small a, in vector space V, okay, that is called the zero vector, and no, that is not a A vector, A is another vector, that is a zero vector in V, called the zero vector. Called the zero vector, and it is denoted by zero. Denoted by zero. Okay, such that for every a in V, कोई भी vector के लिए,
such that for every वेक्टर ए इन वी, कोई सा वेक्टर जो है उसके लिए हम इस कंडीशन को लगा सकेंगे, एंड दैट वुड बी इक्वल टू ए प्लस जीरो इज इक्वल टू जीरो प्लस ए इज इक्वल टू ए. मैं इसको एक दफा दोबारा से लिख देती हूँ. देर इज अ यूनिक वेक्टर इन वी कॉल्ड द जीरो वेक्टर एंड इट इज डिनोटेड बाय जीरो सच दैट फॉर एवरी स्मॉल ए इन कैपिटल वी ए प्लस जीरो इज इक्वल टू जीरो प्लस ए दैट इज इक्वल टू ए. अब इसके अंदर जो है आपको मैं बता देती हूँ स्टूडेंट कि ये चीज कैसे आपके पास आएगी. ओके, एडिटिव आइडेंटिटी ए प्लस जीरो इज इक्वल टू जीरो प्लस ए दैट इज इक्वल टू ए. ओके, एंड लेट आपने चूज पहले से खुद से कर लीजिएगा ए का कोई सा वेक्टर 1 5 4. ओके, जीरो वेक्टर को स्टूडेंट जो है वो जीरो के बारे में आपको बता दें कि जीरो जो वेक्टर होगा दैट वुड बी 0 0 0, तमाम उसकी एंट्रीज जो है वो जीरो हो. सो हेयर आई राइट हेयर द ए वैल्यू 1 5 4 जो आप अपनी तरफ से चूज करेंगे, लेकिन स्टार्ट में जो आपने एक दफा उसी प्रॉपर्टी के स्टार्ट पे आपने जो चीज चूज कर लिया एलिमेंट उसको एंड तक रखिएगा, ठीक है, उस प्रॉपर्टी तक. प्लस 0 0 0 इज इक्वल टू 0 0 0 प्लस ए, इसी स्टेटमेंट को मैं फॉलो कर रही हूँ, इट शुड बी इक्वल टू ए. ओके, 1 5 एंड 4. So one corresponding addition 1 plus 0 5 plus 0 and 4 plus 0 is equal to 0 plus 1 0 plus 5 and 0 plus 4. So 1 5 and 4 is equal to 1 5 and 4. So that is equal to a vector. So it is proved. अब इसका मतलब है कि identity, additive identity भी इसमें hold करती है. So, additive identity holds. Identity holds. ये सारे जो है आपके पास बुक में है, ये जो प्रूफ है ये मैं आपको खुद करा रही हूं, ठीक है. अब इसकी लास्ट एडिशन जो है वेक्टर एडिशन की जो नंबर फोर्थ की प्रॉपर्टी है दैट इज इक्वल टू दैट द एडिशन ऑफ इट्स इनवर्स दैट वुड बी इक्वल टू जीरो, ठीक है. मीन्स इनवर्स एग्जिस्ट करता है, एडिटिव इनवर्स. बुक में ये नेम जो है दैट इज नॉट राइट हियर द एडिटिव इनवर्स, बट बेसिकली द नेम ऑफ द फोर्थ प्रॉपर्टी इज एडिटिव इनवर्स. इनवर्स फॉर एवरी ए इन वी देयर इज फॉर एवरी स्मॉल वी For every small a vector, कोई सा vector in capital V, there is a unique vector in V. There is a unique vector in V that is denoted by minus a. By minus a and is such that a plus minus a is equal to zero, ठीक है. means के additive inverse का मतलब ये है अगर आप किसी भी digit के अंदर उसी का negative add करें तो आपका answer जो है वो in identity आनी चाहिए, ठीक है. और इनवर्स ये है आपके पास, ओके, दैट इज द इनवर्स. सो इसकी जो है एप्लीकेशन जो है वो आपको प्रूफ जो है वो इस तरीके से होगा. दैट यू चूज एनी वेक्टर, ए वेक्टर, लेट ए इज इक्वल टू 1 0 2, ओके. सो एंड जीरो इज एंड माइनस ए इज डेफिनेटली दैट इज इक्वल टू -1 0 and -2. बेसिकली आई हैव टू राइट है, ओके फाइन. माइनस मीन ऑल डिजिट्स जो है उसके साथ साइन जो है वुड बी डिफरेंट, ओके.
okay, minus 1, minus 0 is 0, so that is right here the 0. Positive 1 sign change, and if, for example, if I choose the minus 2, then it, in the minus A, it should be positive 2, okay. So, property is A plus minus A, okay, is equal to 0. On the left hand side, I write here the A value, A is 1, 0 and minus 2, plus minus A is minus 1, 0 and 2, is equal to 0. So, correspondence addition, 1 plus minus 1, 0 plus 0, minus 2 plus 2, is equal to 0. Which implies, aap iski left hand side dekhe, 0, 0, 0. And that is called the 0 vector. Okay, so additive inverse is proof. Additive inverse is proved. Okay, friend, these are the four properties. Okay, in the additive addition, I write here their names one time and then I will go forward. Yes. In a vector addition, there are four properties which I proved here. I write their names. First property, commutative property, hold on each other. Commutative property. Number two, associative property. Associativity. Number three, 1.2 I write here, I think so. Yes, 1.3, 1.1, 1.2, 1.3. 1.3 is additive identity. And 1.4 is additive inverse. These four properties for a group, to hold it for a group. कि एक तो ये है कि वो जो उसका आंसर आ रहा है, फॉर एग्जांपल उनका एडिशन आ रहा है a plus b है, वो इक्वल होना चाहिए a b plus a के. फॉर एग्जांपल a plus b है, दैट इज वुड बी इक्वल टू b plus a. और इसमें इसके अंदर आप u plus v plus w, अब आप a b c भी लिखते हैं, दैट इज नो डिफरेंस, कि ठीक है, वी विल एक्सेप्ट इट. u plus ब्रैकेट v plus w मींस इसमें स्टार्ट में ब्रैकेट है, फिर इसमें एसोसिएटिव में हमेशा तीन डिजिट्स का, तीन वेक्टर्स का ऑपरेट किया जाता है, और कम्यूटेटिव में हमेशा दो. ठीक है, एडिटिव आइडेंटिटी जो थी आपके पास वो थी कि अगर आप a प्लस 0 कर दें या 0 प्लस a कर दें तो नंबर पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, देयर इज नो चेंज इन द वेक्टर. ओके, एंड एडिटिव इनवर्स की जो प्रॉपर्टी थी दैट वाज a प्लस माइनस a दैट वुड बी इक्वल टू 0. अगर आप किसी भी डिजिट को उसके नेगेटिव के साथ ऐड कर देते हैं तो आंसर जो है वो आपके पास जीरो आएगा. दीज आर द फोर प्रॉपर्टीज ऑफ द वेक्टर एडिशन. ठीक है, सेम सिचुएशन ही जो है वो इसके अंदर शायद एक आधी प्रॉपर्टी ना होल्ड कर रही हूँ, इन द मल्टीप्लीकेशन के अंदर है, आई थिंक सो फोर स्केलर मल्टीप्लीकेशन में भी सेम स्टूडेंट थिंग्स होंगी, मतलब उसमें भी आपके पास जो है डिफरेंट टाइप से आपके पास आ जाएगा, मतलब उसका क्या डिफरेंट स्टाइल है. वेक्टर एडिशन था, ये नंबर वन था, अब मैं यहाँ पे नंबर टू लिखूंगी.